खांसी का दवा बनाने जा रहा हूँ मैं। एक सॉसपैन चढ़ाया, एक कप पानी जो है सो मैं डाल रहा हूँ इसमें। ये पानी डाल दिया। अब इसमें मैं मटेरियल डालेंगे। ये अदरक घिसा, अदरक के घिस के मैं इसमें डाल दिया। घिसने वाला ये है, घिस के ये। अब तुलसी पत्ता मैंने तोड़ के लाया, देखो इतना तोड़ के लाया। इतना सा तुलसी पत्ता इसमें हम डाल देंगे। और इसमें मैं एक और भी ऐड करेंगे, गोल मरीच। देखो ये कोई बात नहीं, इतना थोड़ी सी गोल मरीच, आधा चम्मच में ऐड कर देंगे। अब थोड़ी सी मैं हल्दी ऐड कर रहा हूँ, क्योंकि जो गले में जो पकड़े हुए रहते हैं ना, उसके लिए, सेहत के लिए अच्छे होते हैं। अब हम इसको जब तक उबालेंगे, जब तक वो मतलब आधा कप से आधा ना बच जाए, तो इसको उबालेंगे। और हम इसमें थोड़ा सा गुड़ हम ऐड करेंगे। इतना गुड़ हमको ऐड करना है। थोड़ी सी ज़्यादा हो रही है तो इसको थोड़ा इसमें इतना गुड़ ऐड करेंगे। खांसी के लिए गुड़ अच्छे होते हैं, सेहत के लिए भी अच्छे होते हैं। देखिए अब ये हम उबाल रहा हूँ, तब उबालेंगे जब तक ये 2 चम्मच ना बचे। देखिए अब ये थोड़ा सा और बाकी उबलेंगे। हेलो, हाय, कैसी हो? अभी और भी इसमें चीज़ डालेंगे, उसके बाद आपको टेस्ट भी करेंगे। अब ये हो गया रेडी। अब इसको हमने छान देंगे। देखो छन्नी रखा है। छान के चम्मच के द्वारा इसको निचोड़ देंगे इसी में। ना करो ना मैं क्या सुंदर हो गया। इस तरह आप घर में भी बना सकते हैं और सभी में खा सकते हैं। बच्चे से लेके अपने अंकल तक, दादी तक खा सकते हैं। बच्चे को सिर्फ इस चम्मच में आधा चम्मच लेना है और बड़े लोग 2 चम्मच लेना सुबह शाम। धन्यवाद।